Assalamu alaikum teachers and mothers, welcome back to my channel Learn with Amna. Words with O short double O sound। इसमें थोड़ी प्रॉब्लम होती है। बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि डबल ओ जो होता है वो लॉन्ग साउंड निकालता है, हमारा मुंह पूरा गोल होता है, जैसे कि कूल कूल। लेकिन इसमें पहले उन्होंने बता दिया है कि है डबल ओ, लेकिन ओ की शॉर्ट साउंड निकलेगी। गुड, अब इसको हम गुड नहीं पढ़ेंगे, गुड। एक ओ की आवाज निकल रही है, एक ओ की आवाज नहीं निकल रही है। स्टूड, लुक, टोक, क्रोक, शोक। हुड, वुड, बुक, ब्रोक, कुक, हुक, फुट। जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि इंग्लिश ऐसी लैंग्वेज है जिसके मुख्तलिफ रूल्स हैं। कुछ चीज़ों के रूल्स कहीं भी नहीं मिले, इनके रूल भी यहाँ नहीं मेंशन है। बस ये मेंशन है कि ऐसे जो वर्ड हैं जो कि हैं तो डबल ओ है लेकिन साउंड एक ओ की निकाल रहे हैं, तो वो इधर मेंशन कर दिए गए हैं। अगले जो लेसन में शायद ये ओ की जो लॉन्ग साउंड हो, यानी कि डबल ओ की लॉन्ग साउंड हो, वो उसको डिस्कस करें। लेकिन ये है कि ये अल्फाज एक ओ की आवाज को मेंशन कर रहे हैं। आई होप आपको इस सिलसिले से बहुत ज़्यादा फायदा हासिल हो रहा होगा। जाते जाते बेल आइकन को हिट करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज।